अच्छा, वो मैंने आपको ड्रैगर के वेंटिलेटर के साथ सिखाया था सी पैप कैसे अटैच करते हैं या हाई फ्लो ऑक्सीजन कैसे करते हैं। इस वाले वेंट में हमारे पास हाई फ्लो ऑक्सीजन की ऑप्शन मौजूद नहीं है, लेकिन इसमें प्रेशर सपोर्ट की ऑप्शन मौजूद है। ठीक है, इसमें हम ये सेटिंग्स करेंगे, इसमें हम प्रेशर सपोर्ट सेट करेंगे, पीप सेट करेंगे, और हम इसके साथ उसमें जैसे हमने ड्रैगर की मशीन में 2 सर्किट अटैच किए थे, ब्रीदिंग सर्किट इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन पे, इसमें भी हम 2 सर्किट अटैच करेंगे, इंस्पिरेशन पे और ये एक्सपिरेशन पे। ठीक है, और ये सेम उसी तरह इसमें सिर्फ एक चीज़ इजाफी है जो मैं आपको बताना चाहती हूँ। सारे ये मेरे डिपार्टमेंट के लिए है, जितने लोग आईसीयू में रोटेट होंगे, आप लोगों को बताना है कि ये है ऑक्सीजन, ये फ़्लो सेंसर है। ठीक है, अगर आप ये फ़्लो सेंसर अटैच नहीं करेंगे सर्किट के साथ, अगर आप ये फ़्लो सेंसर यहाँ पे सर्किट के साथ अटैच नहीं करेंगे तो वेंटिलेटर आपको वेंटिलेशन की या फ़्लो की ग्राफिकल पिक्चर नहीं देगा। उसकी वजह से आप लोग परेशान हो जाते हैं, आप समझते हैं कि वेंट चल नहीं रहा। अगर ये नहीं अटैच होगा, यहाँ पे अटैच होता है, आप लोग इसको यहाँ अटैच करना आपको याद नहीं रहता। ठीक है, अगर जब आप ये यहाँ नहीं लगाएंगे तो वेंटिलेट तो होता रहेगा मरीज़, सिर्फ उसे ग्राफ नहीं शो होंगे। ये ग्राफिकल प्रेजेंटेशन इसकी वजह से जो विजिबल होती है यहाँ पे। ठीक है, आपने इसको लगाना भूलना नहीं है। ये हमने सी पैप मास्क को जैसे आप देख रहे हैं अटैच किया हुआ है, और यहाँ पे हमने सेटिंग्स की हुई है। इससे हमारा पेशेंट बहुत अच्छा जा रहा है, 95% सैचुरेशन मेंटेन कर रहा है, अल्लाह का शुक्र है। ठीक है, तो ये